Neeraj Kumar Sahu in the Department of Mechanical Engineering, representing the topic एयर कंडीशनिंग सिस्टम। तो आज हम लोग इस वीडियो में एयर कंडीशनिंग सिस्टम्स के बारे में कुछ पढ़ेंगे। आई वर्क इन SKDAV गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक राउरकेला in the Department of Mechanical Engineering, and this topic will be helpful for mechanical engineering diploma holders as well as BTech holders for their semester exams. So in this video we have contents as what is air conditioning system, what are the factors of dependence in air conditioning system, what are the equipment which are used in this air conditioning system, how many types of air conditioning systems are there, then a brief introduction about winter air conditioning and summer air conditioning. So first we know what is air conditioning system. Air conditioning system is the branch of mechanical engineering which deals with conditioning of air. That means conditioning of air का मतलब क्या होता है? कंडीशनिंग ऑफ एयर का मीनिंग हुआ आपने एयर का क्वालिटी को कंट्रोल करना और उसका टेम्परेचर को कंट्रोल करना है। क्वालिटी और टेम्परेचर को ही मेनली कंट्रोल किया जाता है कंडीशनिंग ऑफ एयर में। तो हमें थोड़ा जानना पड़ेगा किस किस फैक्टर के बेस पर एयर कंडीशनिंग होता है। तो मेनली 4 फैक्टर्स है। नंबर 1 टेम्परेचर। टेम्परेचर का मतलब ठंडी के टाइम में हमें टेम्परेचर बढ़ाना पड़ता है ताकि कंफर्ट बढ़े, और समर में उल्टा होता है। उल्टा का मीनिंग हमने क्या करना है, टेम्परेचर को बढ़ाना है। समर में टेम्परेचर को कम करना होता है। और विंटर मतलब ठंडी के टाइम में, जो अभी के सीजन में टेम्परेचर को बढ़ाना हमारे लिए बेनिफिशियल है, इसलिए रूम हीटर यूज होते हैं। तो एयर कंडीशनिंग का मीनिंग हुआ टेम्परेचर को अप या डाउन करना। ह्यूमिडिटी मतलब वाटर का कंटेंट, एयर में वाटर का कंटेंट कैसा है। जैसे कि हम लोग को पता है कि विंटर में हमारा होठ सूख जाता है, बॉडी ड्राई होने लगता है। इसका मीनिंग क्या है, वाटर कंटेंट बॉडी में कम हो गया है। तो वाटर कंटेंट बढ़ाने के लिए विंटर में ह्यूमिडिफिकेशन होना चाहिए, और समर में उल्टा डीह्यूमिडिफिकेशन होना चाहिए। हमारे बॉडी में वाटर कंटेंट होता है इसलिए हमारे बॉडी से स्वेटिंग होती है। तो क्वालिटी ऑफ एयर, क्वालिटी ऑफ ब्रीदिंग प्रॉब्लम, ये सबसे बचने के लिए एयर का क्वालिटी को भी मेंटेन किया जाता है कि डर्ट पार्टिकल उसमें ना हो, गंदे गंदे गैसेस ना हो, डर्ट पार्टिकल्स ना हो, ये सब। मोशन ऑफ एयर मतलब हमें ये पता रहना चाहिए कितने स्पीड में एयर को ब्लो करना है। ज़्यादा स्पीड भी नहीं होना चाहिए, कम भी स्पीड नहीं होना चाहिए। तो मोशन ऑफ एयर मीनिंग दैट मच। So these are the main 4 topics or factors on which air conditioning depends. So generally which are the equipment which are used in air conditioning system. तो हमारे पास बहुत सारे इक्विपमेंट है। मेनली ये कुछ इक्विपमेंट इंपॉर्टेंट होते हैं जो सारे एयर कंडीशनिंग सिस्टम में यूज होते हैं। तो हमारे पास क्या क्या है। पहला है फिल्टर। फिल्टर का नाम से ही समझ में आ रहा है कि इसका काम होगा एलिमिनेशन ऑफ कंटामिनेशन पार्टिकल फ्रॉम द रीसर्कुलेटेड एयर। अब रीसर्कुलेटेड एयर का वर्ड का मीनिंग क्या हुआ। रीसर्कुलेटेड एयर का मतलब हुआ एक बार जो साइकिल हो जाता है, इसके बाद आप ब्लॉक डायग्राम देखेंगे उसमें आप समझ पाएंगे। रीसर्कुलेटेड एयर से कंटामिनेशन डर्ट पार्टिकल्स को रिमूव करने के लिए फिल्टर का यूज होता है। सर्कुलेशन फैन का मीनिंग ये पता है कि ये ब्लो करने का काम कर रहा है, जो एयर क्वालिटी बन गया है उसको सप्लाई करने का काम है सर्कुलेशन फैन का। जनरली वर्क एज यूजुअल फैन। कूलिंग कॉइल का मतलब होता है टेम्परेचर कम करने के लिए जिस कॉइल को यूज करेंगे उसको कूलिंग कॉइल बोला जाता है। हीटिंग कॉइल का मतलब क्या है। हीटिंग कॉइल का मीनिंग हुआ जिस कॉइल को हम लोग यूज करेंगे हीट करने के लिए, टेम्परेचर बढ़ाने के लिए, और इसका काम होगा, कूलिंग कॉइल का काम होगा टेम्परेचर को फॉल करने के लिए। हीटिंग कॉइल का मीनिंग हुआ टेम्परेचर बढ़ाना, कूलिंग कॉइल का काम हुआ टेम्परेचर कम करना। आप थोड़ा गैस करके बता सकते हैं। कूलिंग कॉइल को हम लोग यूज करेंगे किसके लिए, समर एयर कंडीशनिंग में। हीटिंग कॉइल को यूज करेंगे विंटर एयर कंडीशनिंग में। ह्यूमिडिफायर, ह्यूमिडिफायर का नाम से ही समझ में आ रहा है इसका काम है वाटर वेपर को ऐड करना एयर में। अब हम लोग जान चुके हैं कि एयर में वाटर वेपर को ऐड करना है मतलब विंटर में ये यूज होगा। डी ह्यूमिडिफायर या परफोरेटेड मेम्ब्रेन का मीनिंग हुआ आपने क्या करना है, आप वाटर वेपर का कंटेंट को कम करेंगे।
इसलिए ये समर में यूज़ होगा। डैम्पर का काम होता है, सिंपली एक डिवाइस होती है जिसका काम होता है एक डायरेक्शन प्रोवाइड करना कि किस डायरेक्शन में एयर को ब्लो करना है, उसका काम है डैम्पर का। ये दोनों ब्लॉक डायग्राम है, दोनों विंटर के राइट साइड वाला विंटर एयर कंडीशनिंग को बता रहे हैं, लेफ्ट साइड वाला समर एयर कंडीशनिंग का। आप इसमें कंपोनेंट को देख सकते, देखिए here it is damper, first device which is providing the direction. In this also it is damper, it is winter air conditioning। तो हम लोग ने क्या देखा कि आउटसाइड एयर को ब्लो करने के लिए डैम्पर का काम है। उसके बाद यहाँ पर फिल्टर है, यहाँ पर भी फिल्टर है, दोनों का काम है डर्ट पार्टिकल्स को रिमूव करना। इसके बाद हम लोग एक एक करके ब्लॉक डायग्राम में आप देख सकते हैं क्या क्या है। कंडीशन स्पीड, यहाँ पर कूल्ड एयर या हॉट एयर को ब्लो करेंगे डिपेंडिंग अपॉन द कंडीशनिंग ऑफ एयर। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे विंटर एयर कंडीशनिंग जो अभी का सीजन में चल रहा है। तो हमें देखें कि इसमें कितने कंपोनेंट हैं। नंबर 1 डैम्पर, देन फिल्टर, देन प्रीहीटर, देन ह्यूमिडिफायर, देन रीहीट कॉइल, देन ब्लो फैन एंड कंडीशन स्पीड। तो हमने देखा डैम्पर का सबसे फर्स्ट काम क्या होता है, जो आउटसाइड एयर से आ रही है और रिसर्कुलेटेड एयर दोनों को ही ये फ्लो डायरेक्शन देगा कि ताकि किस डायरेक्शन में फ्लो हो, इसी डायरेक्शन में फ्लो हो, ना कि बाहर चला जाए। तो डैम्पर का काम है टू अवॉइड दी outgoing of recirculating air and mixing of outside air, fresh air और recirculated air। तो ये दोनों फिल्टर के पास आएंगे। फिल्टर का काम होता है जो डर्ट पार्टिकल है उसको रिमूव करना। उसके बाद आपने क्या किया, प्री हीटर किया है। प्री हीटर, वाई इट इज नीडेड टू प्री हीट। विंटर एयर कंडीशनिंग में प्री हीटर का काम क्या है, प्री हीटिंग इसलिए होता है ताकि एयर में जो वाटर वेपर है वो इवापोरेट ना हो जाए, उनका टेम्परेचर अच्छा से खासा मेंटेन हो, ताकि उसमें वाटर को ऐड जब करे तो पानी लॉस ना कर जाए। तो आपने क्या करना है, प्री हीटिंग करना है। प्री हीटिंग का मतलब होता है एयर को थोड़ा हीट कर देने का। हीट करने के बाद उसका टेम्परेचर थोड़ा बढ़ जाएगा, टेम्परेचर कंडीशन इट विल बी इंक्रीज, एंड देन वी विल ऐड सम अमाउंट ऑफ वाटर वेपर बाय यूजिंग ह्यूमिडिफायर। ह्यूमिडिफायर से आपने क्या करना है, उस एयर में क्या करना है, वाटर वेपर को ऐड कर देना है। फिर वो रीहीट कॉइल के पास जाए, अगेन द टेम्परेचर ऑफ एयर विल बी इंक्रीज। अब रीहीट का मीनिंग क्या है, रीहीट क्यों जरूरी है, क्योंकि वाटर वेपर आप जब ऐड करें तो उसका टेम्परेचर फॉल हो सकता है, इसलिए रीहीट करके आपको कंडीशन टेम्परेचर में लाके फिर प्लान से उसको कंडीशन स्पेस में सप्लाई करना है। दिस इज जनरली वर्किंग ऑफ विंटर एयर कंडीशनिंग सिस्टम जनरली यूज नाउअडेज। फिर आपने देखना है समर एयर कंडीशनिंग। समर एयर कंडीशनिंग में 2-3 कंपोनेंट नए नए आते हैं, जैसे कि यहाँ पर डैम्पर वही है, लास्ट विंटर एयर कंडीशनिंग के जैसे जो कंपोनेंट थे वही है यहाँ पर। उसके बाद आपने देखना इसमें क्या है, फिल्टर है, वहाँ हीटिंग कॉयल था, यहाँ पर कूलिंग कॉयल है, यहाँ पर परफोरेटेड मेम्ब्रेन है और एयर वॉशर भी है, देन हीटिंग कॉयल, देन अगेन फैन। तो हमने देखा कि एयर डैम्पर का काम क्या, प्रोवाइड द डायरेक्शन ऑफ so that the recirculated air and the fresh air will go through filter। अब फिल्टर ने क्या करना है, फिल्टर ने काम करना है कि उसका डर्ट पार्टिकल को रिमूव कर देना है, फिर उसको कूलिंग कॉइल में सप्लाई कर देना है। कूलिंग कॉइल में क्या काम होगा, टेम्परेचर विल बी ब्रिंग डाउन। अब टेम्परेचर को डाउन किए हैं, समर में हमने क्या करना है, हीट कूलिंग होता है और वाटर वेपर को कम करना होता है। वाटर वेपर को कम करना है मतलब डीह्यूमिडिफायर करना है। परफोरेटेड मेम्ब्रेन यहाँ पर है, ये जो डॉट डॉट वाले ये परफोरेटेड मेम्ब्रेन है। इनका काम क्या है, एयर से आप उसको ब्लो करिए ताकि एयर में जो वाटर वेपर है वो कूल होकर नीचे में सम में आ जाए। ये दिस इज सम, दिस वन इज सम। इन दिस वी विल हैव सम सम। So in this perforated membrane we will supply the fresh air, and after that the air will again be heated and it will be supplied to the fan, and this is will be given to the condition space where cooled air and dehumidified air is needed. This is up to about what is air conditioning system, what is winter air conditioning system, what are the different components used in this type of operation.